क्या हुआ? अरे आज अपनी पड़ोसन बहुत परेशान थी। क्या हुआ है उसे? उसका हस्बैंड बहुत खराब है। बहुत खराब है, जी में तो आता है उसको। बहुत खराब है उसका हस्बैंड। पूरा दिन उससे लड़ता रहता है। बेचारी आज परेशान होकर कह रही थी कि उसका दिल चाहता है अपने हस्बैंड को छोड़ के किसी शैतान से शादी कर ले। ऐसा कह रही थी वो? लेकिन तुम इतना खुश क्यों हो? यार इत्तेफाक देखो, मेरे मम्मी पापा बचपन में मुझसे कहते थे कि बहुत बड़ा शैतान हूं मैं।